तो आर यू रेडी गाइस, चंदन नगर टॉप 6 जगधरती पूजा पंडाल और माँ जगधरती का मूर्ति देखने के लिए। तो ये रहा आपके सामने फर्स्ट पंडाल। आमरा एइखाने जे दाड़िये रयेछि बैकग्राउंडे जे एत असाधारण एकटा थीम देखते पाच्छेन सेटा आपनादेर एखन ভিতরে গিয়ে ভিজিট করে খুব ভালোভাবে দেখাবো। কিন্তু তার আগে এখানকার যত পূজা কমিটি মেম্বার রয়েছে তাদের জন্য একটা বড় স্যালুট। এত অসাধারণ থিম মানুষকে দর্শনার্থীকে দেখানোর জন্য, মানুষ যেটা চিন্তাও করতে পারেনি সেটা এখানে তৈরি হয়েছে। আর আপনারা যেরকম জানেন, 2 বছর কোভিড গেছে, কোভিডের মধ্যে মানুষ 2 বছর নিজেকে বন্ধ করে রেখেছে, ভালোভাবে চন্দননগরে এই জগদ্ধাত্রী পুজোটা এনজয় করতে পারিনি। তো ব্যাস চলুন ভিতরে মণ্ডপ দেখা যাক কিভাবে ডেকোরেট করা হয়েছে। ফুল ফুটেজটা আপনাদের একদম ভালোভাবে দেখানো হবে। তো ভিডিওটা ভালো লাগলে শেয়ার করেন যত লোক আছে তাদের কাছে, ওরা বাড়িতে বসে দেখতে পারে এত অসাধারণ এই থিমটা। তো চলিয়ে চন্দননগর কেন্দ্রীয় জগদ্ধাত্রী পূজা কমিটি পহলা যে পূজা হো হম লোক দেখতে হ্যাঁ। বড়া হি ভব্য আকর্ষিত করতে বলা যে পন্ডাল ইহা পে বানা গিয়া হো আপ লোক স্ক্রিন পে সিধে দেখ রে হ্যাঁ। इसका जो थीम का नाम है अतिथि देवो भव रखा गया है। अतिथि देवो भव का मतलब ही होता है हम लोग का इंडिया का स्लोगन। इंडिया का मतलब ही होता है कि इंडिया में जो कोई लोग आएंगे वो अतिथि के रूप में आते हैं। इसलिए सामने आप लोग देख सकते हैं हम लोगों का इंडिया का मैप का जो पंडाल है वो बनाया गया है, उस तरीके का डिज़ाइन दिया हुआ है। तो चलिए चलते हैं अंदर, और सीधे अंदर का जो आप लोगों का कारीगरी और डिज़ाइन दिखाया गया है बड़ा ही खतरनाक है। देखकर आप लोग फुल एक्साइटेड हो जाइएगा जो सीधे आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हैं। और अंदर में एक शिवलिंग भी बैठाया गया है जो आप लोग अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। साथ में बहुत सारे पंडित जो है वो लोग जैसे आरती करते हैं गंगा घाट पे, उस सीन को भी दर्शाया गया है। मतलब गाइस रात का जो नज़ारा है ना इस मंडप का, वो बड़ा ही आकर्षित करने वाला नज़ारा है। तो मैं तो बोलूँगा यहाँ पर आप लोग देखने ज़रूर जाइएगा। और सीलिंग का भी, मंडप का सीलिंग का जो डिज़ाइन देख रहे हैं, जो कलर देख रहे हैं, जो लाइटिंग का इफेक्ट देख रहे हैं, बड़ा ही भव्य आकर्षित करने वाला इफेक्ट दिया। तो आमरा एखन जे पूजा मंडपे दाड़िये रयेछि, कमिटी मेम्बर आमार साथे दाड़िये रयेछे। आगे प्रथम सारे नामटा आमरा जेने नी। আমার নাম সৌভিক দত্ত। আপনাদের পূজা কমিটির নামটা কি? আমার পূজা কমিটির নাম হচ্ছে পালপাড়া সর্বজনীন জগদ্ধাত্রী পূজা কমিটি। কততম বর্ষ পুজো এটা? এটা হচ্ছে 79তম বর্ষ। স্যারের থেকে ফার্স্ট কোয়েশ্চেন, 2 বছর কোভিড গেছে, দর্শনার্থীরা মানুষরা ভালোভাবে এনজয় করতে পারেনি, তো এইখানকার যে এত অসাধারণ থিম তৈরি করা হয়েছে, তো যতদিন পুজো থাকবে কোনো প্রোগ্রাম বা ফাংশন? না, সেভাবে আমাদের কোনো প্রোগ্রাম বা ফাংশন কিছু নেই। তো এই যে প্যান্ডেল, এই যে পুজো, এটা নেই, এটাই আমাদের প্রোগ্রাম। তো গত 2 বছর আমরা পুজো করেছিলাম, কোভিড বিধি মেনেই আমরা পুজো করেছিলাম। এবছর দেখতেই পাচ্ছেন প্রচণ্ড ভিড় রাস্তায়, মানুষ 2 বছর যে ঘরের মধ্যে বন্দী ছিল সেটা তারা আবার বাধনমুক্ত হয়েছে। তারা এবারে তারা আনন্দটা পুরো চেটে পুটে খেতে চাইছে এবং তারা পুজোটা আনন্দ করুক, এটাই আমরা চাই, এটাই আমাদের কামনা। স্যারের সাথে সেকেন্ড কোয়েশ্চেন হলো, এই যে অসাধারণ থিম আপনারা দেখলেন, এটা করার জন্য মাথার মধ্যে আইডিয়া চিন্তা ধারণা কি করে? এই থিমটা অ্যাকচুয়ালি আমরা যেটা করেছি, থিমের নাম হচ্ছে অতিথি দেব ভব, মানে অতিথিকেই আমরা ভগবানের রূপে দেখতে চাই। এবং আপনারা দেখতেই পাচ্ছেন যে এটা বেনারসের ঘাট এবং বিভিন্ন মাঙ্গলিক দিয়ে পূজা মণ্ডপ তৈরি হয়েছে। এবং অতিথিকে কীভাবে আমরা বরণ করি, অতিথিকে কীভাবে আমরা সেবা করি, সেটাই আমরা তুলে ধরার চেষ্টা করেছি এখানে। স্যারের থেকে লাস্ট কোয়েশ্চেন, চন্দননগর মানে মানুষ আশ লাগিয়ে রাখে, এখানকার শোভাযাত্রা কীভাবে বের হবে, তো আপনাদের কোনো শোভাযাত্রার প্ল্যানিং? হ্যাঁ, আমাদের প্রতি বছরই আমাদের শোভাযাত্রা হয়, এবছরও আমাদের শোভাযাত্রা হচ্ছে। এবং ঐতিহ্য মেনেই, চন্দননগরের যে ঐতিহ্য, সেই ঐতিহ্য মেনেই আমরা আগামী দশমীর দিন শোভাযাত্রা বার করবো। মানে শোভাযাত্রা ভালো একটা আমরা দেখতে পারবো একদম। 2 বছর যে মানুষেরা অপেক্ষায় আছে, অধীর আগ্রহে যে চন্দননগরের যে শোভাযাত্রা মানুষ দেখতে পায়নি, এই যে কি দুঃখ, সে আমরা চন্দননগরবাসী হয়ে নিজেরা বুঝতে পারি। এবং সেই দুঃখ আশা করি এই বছর আমরা ভুলে ফেলে আমরা আবার পুরনো স্মৃতিকে ফিরে মনে করতে পারবো। তো স্যারকে ধন্যবাদ জানাই আমাদের চ্যানেলকে 2 মিনিট টাইম দেওয়ার জন্য। খুব ভালো লাগলো এখানকার পূজার কমিটির সাথে কথা বলে। তো যত ভিউয়ার্স আমার এই ভিডিওটা দেখছে, তো সবাইকে একটা রিকোয়েস্ট করব, একটা গ্রেট স্যালিউট এখানকার পূজা কমিটির যত সদস্য রয়েছে এত ভালো অসাধারণ একটা থিম দেখানোর জন্য। তো আমরা এবার এগিয়ে যাব নেক্সট পূজা মণ্ডপের দিকে। লেকিন উসে পহলে মা জগধরতী কা যো ভব্য মূর্তি হ্যাঁ উসকো হাম লোগ আপ লোগো কো দর্শন করবা দেতে হ্যাঁ। আপ লোগ সিধে স্ক্রিন পে যো ইয়ে ফুটেজ দেখ রহে হ্যাঁ মা জগধরতী কা, যো মূর্তিকার इस माँ जगधरती के रूप को रूपदान दिए उनको भाई ग्रेट सल्यूट है, सादर प्रणाम है इतना अच्छा भव्य मूर्ति बनाने के लिए। तो बस इसी तरह वीडियो के अंत तक बने रहिए, अभी एक से एक बेहतरीन
पूजा मंडप और पंडाल आप लोगों को देखने। तो फाइनली आमी आपना देख एखानकार जे असाधारण थीम तैरी करा हुए चे सेटा देखिए दिए ची। तो बस कमेंट सेक्शने कमेंट करे निश्चय जानाबेन थीमटा केमन हुए चे। आर आशा करछी आमार ए वीडियो टा देखार पर आपनारा आमार चैनलटाके निश्चय सबसक्राइब करबेन, केनो आपनार एकटा सबसक्राइब आमार जन्य फुल मोटिवेशन गाइज। तो बस आमरा एबार एगिए जाब नेक्स्ट पूजा मंडपेर दिके। तो अब हम लोग आ चुके हैं सेकंड पूजा मंडप के तरफ, धारापारा मध्यांचल पूजा कमेटी के पास। तो इनके तरफ से इस बार का जो थीम बनाया गया है गाइस, बड़ा ही मस्त थीम बनाया गया है, अच्छा डेकोरेट किया गया है और वेलकम का जो इनका गेट है वो भी बड़े अच्छे तरीके से आल्पना बनाकर किया हुआ है, जो आप लोग स्क्रीन पे देख पा ही रहे होंगे। तो चलिए सीधे सीधे अब इनका जो पंडाल है वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। स्क्रीन पे जो आप लोग देख रहे हैं एक हवेली टाइप का पंडाल यहाँ पे बनाया हुआ है। सीधे अंदर आते हैं तो माँ जगधरती का भव्य आकर्षित करने वाला जो मूर्ति है उसको बनाया हुआ है और अंदर जो कारीगरी की गई है हम लोगों के हिंदू धर्म का देवी देवताओं का दृश्य दर्शाया गया है। तो बस ऐसे ही एक से एक और अभी थीम मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ, तो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक, बड़ा मज़ा आने वाला है। तो अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट पूजा मंडप की तरफ और कमेंट सेक्शन में जय जय मां जगधरती लिखना मत भूलिएगा। अब हम लोग आ चुके हैं तीसरे मंडप जो कि विद्यालंकार के तरफ से बनाया गया है, वो भी पुरी का जगन्नाथ मंदिर। तो बस आप लोग पुरी जो जो लोग नहीं गए हैं जरूर आइएगा चंदन नगर जगधरती पूजा, यहाँ पे पंडाल थीम बना है पुरी का जगन्नाथ मंदिर, बड़ा ही आकर्षित करने वाला। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट पूजा मंडप के तरफ। लाइटिंग की दुनिया चंदन नगर में हम लोग अभी खड़े हैं और सीधे जो आप लोग स्क्रीन पर लाइटिंग देख रहे हैं, लाइटिंग का प्रदर्शन ये कुलपुकुर चौमाता के तरफ से सजाया गया है। तो बस चलिए चलते हैं कुलपुकुर चौमाता पूजा मंडप के पास और इनके तरफ से इतना अच्छा बेहतरीन लाइटिंग का प्रदर्शन और पंडाल बनाया हुआ है, ग्रेट सैल्यूट है गाइस सारे मेंबर को। तो ये जो आप लोग स्क्रीन पर अभी देख पा रहे हैं बेहतरीन कलाकारी का प्रदर्शन करते हुए यहाँ पर जगधरती पूजा 2022 का ये पंडाल बनाया हुआ है, एक से एक बेहतरीन कलाकारी सब प्लाईबोर्ड का यूज़ करके यहाँ बनाया हुआ है। तो बस सारे कारीगरों को भी दिल से सल्यूट है इतना अच्छा भव्य मंडप बनाने के लिए और बेहतरीन कारीगरी दिखाने के लिए। तो ये आप लोग अब मैं आप लोगों को अभी दिखाने वाला हूँ माँ जगधरती का मूर्ति, इतना अच्छा भव्य जो मूर्ति बनाया हुआ है, दिल से धन्यवाद है उन सारे मूर्तिकार को जो इतना अच्छा आकर्षित करने वाले माँ जगधरती का मूर्ति को बनाए हैं। तो बस इसी तरह और अभी एक से एक बेहतरीन पूजा मंडप थीम में अभी दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो को स्किप एकदम मत करिएगा, वीडियो के अंत तक बने रहिए और वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, इतना मेहनत बस आप लोगों के लिए मैं कर रहा हूँ गाइस। तो दिल थाम कर बैठ जाइए और भी बेहतरीन लाइटिंग का प्रदर्शन देखने के लिए। तो अभी जो आप लोग स्क्रीन पर लाइटिंग का प्रदर्शन देख रहे हैं तो अंदाज़ा लग ही गया होगा कि जब लाइटिंग का प्रदर्शन इतना खतरनाक है तो इस मंडप का पंडाल और माँ जगधरती का मूर्ति कितना बेहतरीन होने वाला है। तो अब हम लोग आ पहुँचे हैं सीधे चंदन नगर के एक और पूजा कमेटी के पास जिसके तरफ से बहुत अच्छा एक थीम बनाया गया है, बीचाली और बहुत सारे मटेरियल का यूज़ करके जिसमें लकड़ी, बाँस, पेड़ का पत्ता, बहुत सारे ऐसे मटेरियल यूज़ किए हुए हैं। तो चलिए तो आप सभी लोगों का स्वागत है चंदन नगर भगार मोड़ चौमाता के पास। भगार मोड़ चौमाता जगधरती पूजा कमेटी के तरफ से इस बार का जो बेहतरीन थीम बनाया गया है वो आप लोग सीधे स्क्रीन पे अभी देख पा ही रहे होंगे, जहाँ पर हाथी, ऊँट और भी बेहतरीन जो हम लोग का एनिमल है उसको डिज़ाइन करके यहाँ पे बनाया गया है और दिखाया गया है। तो इतना अच्छा बेहतरीन थीम दिखाने के लिए सभी को ग्रेट सैल्यूट है सारे कारीगरों को। तो बस आप लोग पूरे मंडप को अच्छे से बेहतरीन तरीके से देखिए,
जो सिनेमेटिक सीन के दौरान आप लोगों को दिखाया जा रहा है, और दिल से थैंक यू MS फोटोग्राफी को जो इतने अच्छे तरीके से सिनेमेटिक शूट करके आप लोगों को घर बैठे सारे फुटेज को बहुत अच्छे तरीके से दिखा रहे हैं। तो बस इंजॉय करिए, वीडियो के अंत तक बने रहिए, और लास्ट थीम जो मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ अभी, वो भी इससे बेहतरीन थीम है, तो अभी वीडियो को एकदम स्किप मत करिएगा। तो चलिए अब सीधे सीधे हम लोग आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट थीम के तरफ। तो अब हम लोग आ पहुँचे हैं लास्ट पूजा मंडप जो इस वीडियो का है, कुलपुकुर गौरेर धार के पास। इसके तरफ से भी बड़ा बेहतरीन एक थीम बनाया गया है जो आप लोग स्क्रीन पे देख पा ही रहे होंगे। जब मैं यहाँ पहुँचा था तो उस टाइम इस मंडप को फिनिशिंग दिया जा रहा था, रेडी हो रहा था, इसलिए ऐसा फुटेज आप लोगों को देखने मिल रहा है। तो इसको मैं अपलोड करना ज़रा कुछ प्रॉब्लम की वजह से अपलोड नहीं कर पाया था, तो आज मैं इसी में अटैच करके अपलोड करके आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ। तो बस इस मंडप को देखने के बाद अब चलिए इस मंडप के जो माँ जगधरती का भव्य जो रूप है वो मैं आप लोगों को अभी दिखाने वाला हूँ। तो कमेंट सेक्शन में जय माँ जगधरती लिखना मत भूलिएगा। तो आप लोग जो स्क्रीन पे सीधे माँ जगधरती का ये जो फुटेज देख रहे हैं गाइस, सच में एक अपने आप में गर्व की बात महसूस होती है कि हम लोग जहाँ जिस सिटी में रहते हैं वहाँ पर हर एक फेस्टिवल बड़े ही अच्छे से धूमधाम से मनाया जाता है। तो बस वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और ऐसे ही बेहतरीन और फेस्टिवल रिलेटेड वीडियो आते ही रहेंगे मेरे चैनल पे। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू। जय हिंद, वंदे मातरम।